आपने कभी नोटिस किया है कि जब कोई सामने वाला यौन मतलब उबासी करता है तो आपको भी उबासी आ जाती है। इसे कहते हैं कॉन्टेजियस यॉनिंग। साइंस के मतलब से ये हमारे ब्रेन के मिरर न्यूरॉन्स की वजह से होता है। ये सिर्फ थकान की वजह से नहीं बल्कि एक सोशल बॉन्डिंग सिग्नल भी हो सकता है। मतलब जब आप किसी को उबासी करते देखते हो आपका ब्रेन ऑटोमेटिकली उसे कनेक्ट करता है और आपको भी उबासी आ जाती है। अगर आपको वीडियो देखते हो तो उबासी आए तो कमेंट करो।